सबसे पहले ये जो कैपेसिटर वगैरह यहाँ पर कनेक्शन हुआ है इसको हमें खोल लेना है और इसके बाद में यहाँ पर 3 स्क्रू होता है, ये तीनों स्क्रू को आपको खोल लेना है और उसके बाद में ये जो ऊपर का कवर है ये कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। देखिए ये ऊपर में एक बेरिंग होता है तो इसको हम निकाल लेते हैं और नीचे में एक बेरिंग होता है। ये दोनों बेरिंग खराब होने से हमारा इस प्रकार का अजीब गरीब साउंड आता है। तो नीचे का बेरिंग को मैंने बेरिंग पुलर से खोल लिया हूँ और ऊपर का बेरिंग को भी मैंने बेरिंग पुलर से खोल लेता हूँ, क्योंकि ये दोनों बेरिंग हमारा खराब हो चुका है। अभी मैंने 2 नया बेरिंग ले रहा हूँ। ये जो 6201 नंबर का बेरिंग है ये हमारा नीचे में लगेगा और ये जो 6202 नंबर का बेरिंग है ये हमारा ऊपर में लगेगा। तो अभी मैंने बेरिंग को लगा लिया हूँ और ये फैन को अच्छे से फिट कर लेता हूँ। देखिए इस प्रकार से फिट करने के बाद में मैंने स्क्रू को लगा लिया हूँ और कैपेसिटर का कनेक्शन भी कर लिया हूँ। तो चलिए अभी मैंने ये फैन को आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये मैंने अभी इसको सीरीज बोर्ड में लगा लेता हूँ और ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा फैन घूम रहा है और ना ही कोई आवाज़ आ रहा है।